बंद नाक, खर्राटे लेना, कान में इन्फेक्शन, मवाद पड़ना व सूजन और सुन्नपन से बार बार दर्द होना तथा कान के पर्दे में छेद के उचित उपचार के लिए आज ही मिले सिद्धि विनायक ईएनटी हॉस्पिटल के अनुभवी ईएनटी स्पेशलिस्ट डॉक्टर प्रमोद गुप्ता से और पाएं नाक, कान, गले से संबंधित सभी समस्याओं का कैशलेस मेडिक्लेम सुविधा से सफल उपचार। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए कॉल करें 842-695-3306। पता सेक्टर 10, राणा सांगा मार्ग, कुंभा मार्ग, सांगानेर, प्रतापनगर, जयपुर।